दोस्तों, आज मैं अपना मक्का का खेत घूमने आया था। मैंने देखा यहाँ पर रंग बिरंगी तितलियां नाच रही हैं, भौरे गुनगुना रहे हैं तथा अनेक छोटे छोटे कीट पतंगे प्रसन्न मुद्रा में उछल कूद मचा रहे हैं। यह देखकर मुझे वर्षों पहले अपनी लिखी हुई एक कविता याद आ गई, जिसका शीर्षक था नन्हे जीव की सीख। इसमें मैंने यह बताने का प्रयास किया है कि व्यक्ति के अंदर यदि सीखने का ललक है तो छोटे छोटे जीवों से भी बहुत कुछ सीख सकता है। कविता को सुने, उसमें छिपे हुए रहस्य को समझें। वीडियो को लाइक करके हमारा उत्साहवर्धन करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के बारे में आपको सूचना मिलती रहे। सुने। सूरज आग बरसता था, बादल का नाम निशान नहीं। धूल धूसरित गगन की नीलिमा जैसे छिप गई कहीं। तप्त गर्म धूसर नभ में नभचर भी नजर न आते हैं। ढूंढ छाव सब हरी साख के बीच कहीं छिप जाते हैं। धरती वस्त्र विहीन हुई, हरियाली बहार भी लुप्त हुए। लघु सरिता जलहीन हुई, जलचर जीव विलुप्त हुए। नजर जहां तक जाती सूखी घास नजर ही आती है। धरा में सिमटी दूब घास भी धूल बीच छिप जाती है। नभचर, जलचर, फलचर सभी त्राहि त्राहि मचाए हैं। विशाल वृक्ष भी पर्णहीन हो विरोध दर्ज कराए हैं। धरती की त्राहिमाम गूंज देवलोक तक पहुंच गई। जीवों के आर्तनाद से वृष्टि देव की निद्रा खुल गई। सांध्य समय उत्तर दिशा से घनघोर घटा घिरने लगी। हल्की नमबयार पाकर तरु की पत्ती हिलने लगी। काले बादल शोर मचाते आकाश में ऊपर चढ़ते हैं। लगता जैसे पंख लगाए सरपट झट आगे बढ़ते हैं। जलद भगिनी तड़ित भी अब खूब रंग दिखाती है। ऐसी तेज चमकती की आंखें भी नम हो जाती हैं। घनघोर घन की गर्जना से जैसे कान सुन्न हो जाते हैं। लोगों की बातें दब जाती, वे इतना शोर मचाते हैं। टिप टिप से शुरू हुई, फिर पूरी रात जमकर बरसे। सारे प्राणी संतृप्त हुए, अब कोई ना जल को तरसे। सूखी मिट्टी पर वर्षा की झीनी फुहार जब पड़ती है, वर्षा जल मृदा मिलन से सौंधी सुगंध निकलती है। श्वास संग सौंधी सुगंध नासिका प्रवेश जब लेती है, निज अलौकिक गंध से सारी सुध बुध हर लेती है। वर्षा आगमन से प्रकृति में नई ताजगी आई है। धूल गर्द सब लुप्त हुआ, तर ऊपर बहार सी छाई है। पंछी पेड़ों पर झूम झूम कर मस्ती में अब गाते हैं। नील गगन में विचरण करते फेरे सतत लगाते हैं। वर्षा जल से धरणी पर प्रकृति सृजन आरंभ हुआ। शुष्क धरा में सुप्त बीज से नव जीवन प्रारंभ हुआ। कुछ दिन में ही धरा फर्श पर हरा रंग आबाद हुआ। लहराते तृण मध्य सूक्ष्म जीवन का भी आगाज हुआ। प्रकृति कीट पतंगों को भी हरे रंग अवतरित किया। तृण के रंग रूप सदृश विभिन्न क्षेत्र विपरीत किया। नलकूप भवन आसीन में प्रकृति सौंदर्य निहार रहा था। अनंत फैली हरियाली पर सरसरी निगाहें डाल रहा था। तृण से प्रकट एक टिड्डा उड़कर भवन अंदर आया। हरित रंग का चंचल टिड्डा मेरे मन में जगह बनाया। रंग रूप से ज्यादा उसकी चंचलता मुझको भा गई। झटपट उछल कूद की आदत मेरे दिल पर छा गई। सारी फिक्र भूल मैं उसकी चंचलता में खो गया। चिंता कोसों दूर हुई, मैं अबोध बालक सा हो गया। टिड्डे संग खेल खेलने का मन में अप्रतिम भाव जागा। आलस से त्याग कर झटपट नन्हे जीव के पीछे भागा। मैं उसके पीछे जाता, वह दूर छिटक कर जाता था। उछल कूद कर तेजी से वह मुझको खूब चिढ़ाता था। थोड़ी देर छकाया, फिर लंबी सी छलांग लगा दिया। एक छलांग ने ही उसको नलकूप भवन बाहर किया। उसकी चंचल खुशी देख मैं सोच विचार करने लगा। उसके प्रति मेरे मन में एक अलग भाव जगने लगा। इस नन्हे से चंचल जीव की अति छोटी सी काया है। कुछ दिन के लिए ही शायद इस दुनिया में आया है। अपनी छोटे से जीवन का भी खूब लुत्फ उठाता है। खुदक कूद कर यहाँ वहाँ
झट आता झट जाता है। इसके खुशी का कारण कि यह वर्तमान में जीता है। भूत न वापस आएगा, भविष्य की फिक्र न चिंता है। हम तो सदैव भूत याद कर ग्लानि कहानी कहते हैं, बचे समय में निज भविष्य की चिंता करते रहते हैं। निज मन पर मन भर का हम बोझ सदा ही ढोते हैं, भूत भविष्य के चक्कर में निज वर्तमान भी खोते हैं। दुनिया की इस भीड़ भाड़ में जो बातें मैं समझ न पाया, कुछ क्षण की शांति में ही नन्हे जीव ने मुझे सिखाया। धन्यवाद।